तो हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग। आई होप सभी के बढ़िया होंगे और फुल मज़े में होंगे। तो बहुत दिन के बाद आज हम लोग ड्रैग रेस कर रहे हैं भाई। थोड़ा सा बिजी हो गए थे कॉलेज के साइड, इसलिए थोड़ा सा वीडियो बना नहीं पा रहे थे भाई। तो देख सकते हैं भाई, आज अपने पास है 2 NS, दोनों BS7 है भाई। ये भी BS7 है और ये भी BS7 है। केवल थोड़ा सा फ़र्क है भाई इसमें, देख रहे हो ना, ये थोड़ा सा फुल्ली नया है भाई, ज़्यादा दिन नहीं हुआ है, 2-3 महीना हुआ है। और ये भी वही हाल है भाई, लेकिन थोड़ा सा ये हो गया कि भाई ने बाइक को थोड़ा गिरा उरा दिया, स्क्रैच वगैरह लग गया है। और ये जिनका बाइक है वो स्टिकर उचाड़ दिया भाई, देख रहा हूँ यहाँ पे स्टिकर वगैरह था रेड वाला, वो नहीं है। और ये वाला बाइक में देखो, यहाँ स्टिकर उचाड़ा नहीं है, यहाँ रेड है, देख रहे हो यहाँ पे। और यहाँ पे एकरा ओबी का एग्जॉस्ट लगा है भाई। थोड़ा सा तो फ़र्क होगा भाई स्पीड में ड्रैग रेस में, क्योंकि इसका एग्जॉस्ट होने के कारण इसका टॉप एंड और पिकअप वगैरह सारा चीज़ थोड़ा सा बढ़ जाएगा भाई। आज ज़्यादा कुछ मॉडिफाइड नहीं है भाई, केवल व्हील कवर लगाया है भाई ने और स्टिकर उचाड़ा है। और इसमें एक हो गया एग्जॉस्ट, और यहाँ पे लीवर गार्ड लगवाया है भाई। और यहाँ पे देख रहा हूँ ना, ब्लिंक करे भाई, मस्त वाइजर लगा है भाई, काफ़ी मॉडिफाइड हो गया है इसमें। केवल थोड़ा इसमें स्टिकर उचाड़ना है और सारा चीज़ खेला हो जाएगा भाई। चलो भाई फटाफट ड्रैग रेस करते हैं। हम पीछे वाला चला लेते हैं भाई और भाई आगे वाला चलाएंगे, दोनों ही BS7 है। चलो भाई फटाफट ड्रैग रेस करते हैं, देखते हैं कौन सी बाइक विन होती है भाई। बजाज NS 200 ऐसे तो लग रहा है भाई जीत ही जाएगी, क्योंकि उसमें एग्जॉस्ट लगा है एकरा ओबी का, सारा चीज़ उसमें स्पीड वगैरह बढ़ जाएगा भाई। तो देखते हैं भाई क्या होता है आज। और ये सर्विसिंग मांग रहा है भाई, कोई बात नहीं, चलो भाई देखते हैं क्या फ़र्क होता है एग्जॉस्ट और विदाउट एग्जॉस्ट पे। ओ भाई साहब साउंड सुनो और एक बार, चलो। ओ भाई साहब बराबर एकदम भाई, दोनों सेम जा रही है, दोनों सेम है भाई, देख सकते हो सामने है। गियर पे डिपेंड करता है। अरे भाई पंकज भाई निकल जा रहे हैं, थोड़ा लीन रहते हैं, लीन। ये गई थोड़ा सा आगे निकल रहे भाई हम। आ रही भाई पीछे से 120 चली गई है। आ गई, पीछे हो गई है भाई, हम निकाल लेते हैं तब तक। 133 देख सकते हैं पंकज भाई, ज्यादा फर्क नहीं है, सेम ही है। 6 गियर लगा चुके हैं वेट की वजह से। थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया भाई यहाँ पे। आ गई, पीछे हो गई है, आजा। ओ भाई साहब थोड़ा सा मौका दिए थे इनको, इसीलिए निकल पाए, वरना निकल ही नहीं पाते। धीरे कर लेते भाई, इसे ब्रेक थोड़ा स्लो है। क्या वीरेंद्र भाई हमको हरा नहीं पा रहे हो तुम, क्या फायदा हुआ डेली NS चलाने का। जब बेइज्जती है, क्लच छोड़ने पे डिपेंड करता है भाई। इनिशियल में कौन निकल पाता है टॉप एंड में, थोड़ा सा भाई को मौका दिया था इसलिए निकल पाया, वरना निकल ही नहीं पाता। अभी हम चलाते हैं भाई इसको और देखते हैं क्या होता है। भाई भगा नहीं पा रहे सही से। एग्जॉस्ट का साउंड तो मस्त आ रहा है भाई इसमें। कैसे कर रहा है, इनिशियल में निकल नहीं पा रहा है गाड़ी। ये वाला हाँ नहीं दोनों बराबरी में, थोड़ा सा लेकिन डिफरेंस बनाना था उसको। हाँ एग्जॉस्ट लगा है ना, क्योंकि हाँ झुके थे होते, ओ झुका नहीं था तू। हल्का उतना नहीं झुके थे, बाद में फिर लीन हुए हम। ओ चलो ठीक है भाई। तो देखा भाई BS7 दोनों है भाई, तो इसमें थोड़ा सा मेरा हाइट कम है ना, इसीलिए आराम से हवा चीरते हुए बाइक निकल जा रही है BS7 भाई। और वो भी BS7 है, लेकिन उनका हाइट थोड़ा सा ज़्यादा है, देख रहा हूँ लंबू, तो हवा चीर नहीं पा रही है बढ़िया से उनको भाई। और उसमें एकरा ओबी का एग्जॉस्ट भी लगा है, लेकिन भी जीत नहीं पाया भाई। तो देखते हैं भाई अभी क्या होता है। हम चला लेते हैं ये मॉडिफाइड भाई एकरा ओबी वाला। चलो भाई देखते हैं, अभी वीरेंद्र भाई को हरा पाते हैं, अच्छा खासा गैप बनाएंगे अभी। तो फर्स्ट राउंड में हम ही जीते थे भाई, इनको भाई को थोड़ा सा मौका दिया था इसलिए निकल पाया, वरना निकल ही नहीं पाता। ओ भाई साहब साउंड सुनो भाई, ओ भाई साहब
चलो चलो। ओ भाई साहब निकाले है, देखो भाई। निकाल लेंगे अभी तो इनिशियल में। अरे गियर लगाने में फर्क हो गया भाई। अरे मेरा से कौन सकेगा। पीछे हो गए भाई, थोड़ा सा मौका देते हैं आने के लिए। आ जाओ। थोड़ा ज़्यादा ही मौका दे दिए उनको, कोई बात नहीं, पकड़ देंगे टॉप एंड तक। चलो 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 पंकज भाई मौका दे रहे हैं हमको। देखते हैं एग्जॉस्ट का क्या फर्क आता है। ये है इसमें स्टॉक एग्जॉस्ट और उसमें है जो पहले से नहीं, सॉरी इसमें स्टॉक एग्जॉस्ट है, उसमें और एक रकम में डाला गया है। 132 वैसे निकाल ही देंगे। 141 हो भाई साहब। 149 लिमिटर आया है 149 पे। धीरे धीरे कवर हो रहा है भाई। लिमिटर आ रहा है 149 पे। पहली बार लिमिटर आया भाई BS7 200 में। कितना गए थे? 145। बाप रे, ये 149 पे लिमिटर मार रही है। 149 में आज 149 पूरा 51 चले गए थे। हाँ 51। हाँ, लेकिन टॉप एंड इसका ज़्यादा है, यही निकलेगा। ज़्यादा है, यही निकलेगा। थोड़ा सा तुमको मौका देना पड़ रहा है ना, इनिशियल में निकाल नहीं पा रहे थे। रास्ता ही थोड़ा खराब है। थोड़ा सा जगह कमी हुआ है हम लोग को। विनर यही होगा भाई ये, लेकिन थोड़ा सा तुम निकाल नहीं पाया था फर्स्ट राउंड में, इसीलिए थोड़ा सा पिकअप वगैरह सारा चीज़ ज़्यादा है इसमें, देख रहे हैं। टॉप एंड में अच्छा खासा 100 का। हाँ एग्जॉस्ट की वजह से इसका टॉप एंड और इनिशियल बढ़ गया भाई। इसमें थोड़ा सा टॉप एंड कम होगा भाई। 145 पे लिमिटर आई कि नहीं? 145 पे, ये 145 पे लिमिटर। हाँ सर्विसिंग भी मांग रही भाई। और ये देख रहे हो यहाँ पे सेकेंड सर्विस भी नहीं हुआ है, देखो। बाप रे, सेकेंड सर्विस भी नहीं हुआ है। चलो बढ़िया भाई, बिना सेकेंड सर्विस के होने के बावजूद भी ये 145 जा रही है। और ये 145 पे लिमिटर मारी भाई। और ये एक रफोबी का एग्जॉस्ट लगा भाई, इसमें पूरा 151 जा रही भाई, लेकिन 149 पे लिमिटर मारा भाई। तो ये रहा भाई रिजल्ट। देखा भाई, हम चलाए वो सारा चीज़, मतलब हम दोनों राउंड में चलाए, जिसमें दोनों बाइक ही फर्स्ट ही निकली थी भाई। हम ही इनिशियल निकाले थे दोनों में। फर्स्ट राउंड में भी इसको इनिशियल में निकाल देते, टॉप एंड में भी निकाल देते भाई। इसको भी सेकंड राउंड में इनिशियल में और टॉप एंड दोनों में निकाल देते। थोड़ा सा राइडर का डिफरेंस हो रहा है भाई भगा नहीं पा रहे हैं बढ़िया से। तो ये रहा भाई ड्रैग रेस। देखा भाई क्या हुआ, तो रेस में यही विनर होगा भाई, एग्जॉस्ट वाला। विदाउट एग्जॉस्ट विनर नहीं होगा। तो ये रहा भाई आज हम लोग का कुछ ड्रैग रेस। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। चलो भाई इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। टिल देन बाय बाय। अगली वीडियो आएगी नेक्स्ट टाइम पे। चलो टिल देन बाय बाय।